الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلى آلہ وصحابہ اجمعین اما بعد قال تعالی فی کلامہ المجید یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة ولا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ ناظرین، میں آپ سب کا استقبال کرتا ہوں ہمارے پروگرام تجارت کے اسلامی اصول میں۔ ہم نے اب تک الحمدللہ کئی سارے تجارت کے مسائل کا اسلامی حل دیکھا، اس کے اسلامی آلٹرنیٹو دیکھا، اسلامک باؤنڈریز اور لمٹس دیکھا۔ آج ہم ایک بہت اہم اسلامک آلٹرنیٹو دیکھنے والے ہیں۔ ہمارا آج کے پروگرام کا موضوع ہے ہائر پرچیز۔ میرے بھائیوں، جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں کے سامنے آج ایک سودی نظام سامنے ہے، اور سودی نظام سامنے ہونے کی وجہ سے جب انہیں کوئی چیز میں کیپٹل کا ریکوائرمنٹ آتا ہے، پیسوں کی ضرورت پڑتی ہے، اور کوئی ایسی معاملہ ہو جاتا ہے، کوئی ایسی سچویشن ہو جاتی ہے جس کے اندر پیسوں کی جب ضرورت آ پڑتی ہے، تو کئی بار لوگوں کے سامنے حلال آپشن نہ ہونے کی وجہ سے وہ بہت جلدی مجبور ہو جاتے ہیں۔ حالانکہ ایک انسان کا بھروسہ اللہ پر ہونا چاہیے، حالات چاہے کتنے بھی مشکل کیوں نہ ہو، ایک انسان کا ایمان اللہ پر ہو اور اسے پتا ہو کہ حلال میں ہی میں قناعت پاؤں گا، کنٹینٹمنٹ پاؤں گا، حلال سے آگے مجھے دیکھنا ہی نہیں ہے، مجھے اس بارے میں سوچنا ہی نہیں۔ لیکن جب لوگوں کی مشکلیں آج کے ماڈرن بزنس کے ماحول میں، جب بزنس کرنے کے طریقے پڑھتے جا رہے ہیں، مختلف ہوتے جا رہے ہیں، الگ الگ حالات پیش آ رہے ہیں، تو ضرورت پیش آتی ہے کہ کیا حلال چیزوں میں کیا چیز ان کے سامنے لائی جا سکتی ہے۔ حلال کے تعلق سے جیسا قاعدہ ہم دیکھ چکے ہیں، قرآن کی آیت ہے جہاں اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ بقرہ کی آیت نمبر 275 میں، وحل اللہ البیع، اللہ نے تجارت کو حلال کیا۔ جب اللہ رب العالمین نے کہہ دیا کہ اللہ نے تجارت کو حلال کیا، مطلب اس میں بات کیا ہے؟ تجارت کی سب چیزیں حلال ہے۔ اگر کوئی شخص کہے گا نہیں یہ جائز نہیں ہے، تو دلیل اسے دینی ہوگی کہ کیوں جائز نہیں ہے، اللہ نے تو کہا حلال ہے، تو سب چیزیں حلال ہے، جو حرام ہے وہ دیا ہوا ہے کہ یہ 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 حرام ہے، باقی سب حلال ہے۔ آئیے ہم اس میں سے آج ایک حلال آپشن دیکھیں جس کا نام ہے ہائر پرچیز۔ ہائر پرچیز کے سسٹم میں کیا ہوتا ہے کہ کئی بار جیسے کوئی ایک ایسٹ ہوتا ہے، کوئی ایک چیز ہوتی ہے جو ڈپریشیٹ ہوتی ہے، جس کی ویلیو کم ہوتی جاتی ہے جیسے استعمال کریں، جیسے مثال کے طور پہ کمپیوٹر، جیسے استعمال کے طور پہ گاڑی۔ اب یہ گاڑی کمپیوٹر وغیرہ ہے، اس کی ویلیو جیسے وقت گزرے گا کم ہوتی جاتی ہے۔ اگر مان لیجئے کہ کسی شخص کے پاس کیپٹل نہیں ہے، پیسے نہیں ہیں خریدنے کے لیے، اور اس کے لیے کوئی ضرورت ہے کہ جس وجہ سے اسے خریدنا پڑ رہا ہے۔ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ کوئی بزنس کو آگے بڑھانے کے لیے بات ہوتی ہے، کوئی بزنس کے آپریشنز کو کرنے کے لیے بات ہوتی ہے۔ ہاں، پرسنل سپینڈنگ کی بات ہو تو ہم لوگوں کو تو یہی کہتے ہیں کہ جو اللہ نے آپ کو دیا اس میں خوش رہو، جتنا کچھ ملا اس میں خوش رہو، یہ بھی چاہیے، یہ بھی چاہیے، میں بس میں جا رہا ہوں، میں بائک پہ جا رہا ہوں تو نہیں، میری کار ہونی چاہیے، مجھے یہ ملنا چاہیے، چھوٹے گھر میں رہ رہا ہوں تو بڑا گھر ہونا چاہیے۔ ایسے خوابوں کو بڑا کر کے قدموں کو آگے بڑھانا یہ صحیح چیز نہیں ہے، کیونکہ آدمی قرضے کے بوجھ میں جب جاتا ہے تو قرضے کا بوجھ ایک اچھی چیز نہیں ہوتی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پناہ مانگتے تھے قرضے کے بوجھ سے، کہ اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں۔ 8 چیزوں سے پناہ مانگتے تھے، اس میں ساتویں نمبر پہ ہے وہ دل ادینی، کہ میں قرضے کے بوجھ میں نہ آ جاؤں۔ اب یہ آدمی قرضہ بڑھاتے جائے بڑھاتے جائے بڑھاتے جائے تو ایک دن بوجھ میں آ سکتا ہے، اسی وجہ سے اس چیز سے پناہ مانگتے تھے۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر پرسنل سپینڈنگ کی بات ہے تو ہم آدمی سے کہیں گے بھائی تم ٹرین سے جا رہے ہو تو جاتے رہو، وہ چیز میں زیادہ سکون ہے، وہ چیز میں دل کا اطمینان ہے، سود کی لانت سے بچے رہو، اور قرض بھی ایک اچھی چیز نہیں ہے۔ لیکن مان لیجئے کسی کی اگر مجبوری ہے کوئی سچویشن میں، جیسے میں مثال دیتا ہوں کہ ایک سوال میرے سامنے کچھ وقت پہلے آیا تھا، ایک بھائی نے کہا کہ دیکھیے ہماری سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ کی کمپنی ہے اور ہماری فلاں جگہ پہ ہماری آفس ہے، ہمارے آفس میں اتنے کمپیوٹرز لگے ہوئے ہیں لیکن ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ ہم خود کے پیسوں سے کمپیوٹر خریدیں، تو ہم نے کمپیوٹرز بھاڑے پہ لیے ہوئے ہیں، سارے جتنے کمپیوٹرز ہیں سب بھاڑے پہ آئے ہوئے ہیں، ہر مہینے کا بھاڑا جاتا ہے، ہماری کمائی سے ہم بھاڑا دے دیتے ہیں، لیکن اس میں مسئلہ یہ ہے کہ سالوں سال سے ہم بھاڑے دے رہے ہیں، سالوں سال تک بھاڑے دینے کے بعد بھی وہ کمپیوٹر ہمارا نہیں ہے اور ابھی ہمیں بھاڑے ہی دیتے رہنا ہے۔ تو ان کا سوال یہ تھا کہ دیکھو اگر میں سودی سسٹم کے تحت جاتا تو اب تک تو میں ای ایم آئی وغیرہ بھر کر کے یہ کمپیوٹر میرا ہو گیا ہوتا، تو کچھ حلال آپشن کیا نہیں ہے میرے لیے؟ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سودی سسٹم سے کمپیئر کبھی نہیں کرنا ہے، کیونکہ سودی سسٹم میں لانت ہے اور وہ لانت والی چیز ہی ایک بہت بڑا فیکٹر ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے جنگ کا اعلان ہے، اور سود کے اندر اللہ تعالیٰ برکت لے لیتا ہے، خیر اور برکت نہیں ہوتی، جو ایک بہت بڑا فیکٹر ہے۔ لیکن آئیے حلال آپشنز میں کیا آپشن ہے۔
हम देखते हैं कि हायर परचेज एक ऐसा अल्टरनेटिव है ऐसे लोगों के लिए जिसमें चाहे गाड़ी लेनी है चाहे कंप्यूटर लेना है, एक अल्टरनेटिव है। और हम देखते हैं कि स्कॉलर्स ने इसकी इजाजत दी है। मजमा अल फिकही अल इस्लामिया, जिसके अंदर इंटरनेशनल सारे मुस्लिम स्कॉलर्स की बॉडी है, जो बड़े बड़े मुस्लिम स्कॉलर्स की बॉडी है, उन्होंने अपने रेजोल्यूशन के अंदर जो हायर परचेज के तहत ट्रांजैक्शन करने की इजाजत दी है, लेकिन ये बताया कि कुछ इस्लामिक शर्तों के तहत होगा। क्या है ये शर्तें, क्या है ये कंसेप्ट, हम आज इसे इंशाल्लाह मुख्तसर में देखने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले इसके अंदर ऐसा होता है कि वो शख्स जो बेचने वाला है, सेलर है, वो जो बेचने वाला है वो बेचने की जगह उसे हायर पे देता है, मतलब भाड़े पे देता है। वो कहता है कि ये कंप्यूटर मैं तुम्हें भाड़े पर दे रहा हूं, हमारी बातें इस तरह से है कि 3 साल तक तुम मुझे इतना इतना भाड़ा देना, 3 साल बाद ये कंप्यूटर तुम्हारा। इसकी दो शक्लें होती है, और ये जो बात मैंने पहली शक्ल बताई कि 3 साल तक तुम भाड़ा देना, मिसाल के तौर पर वो कंप्यूटर है, हम एक मिसाल लेते हैं कि या एक गाड़ी में कन्वर्ट करते हैं कि गाड़ी है, 3 साल तक तुम मुझे 4 साल तक इसका भाड़ा दो इतना इतना, 4th साल में ये गाड़ी तुम्हारी। अब वो 4 साल तक जो भाड़ा होगा वो भाड़ा एक रफ कैलकुलेशन होता है जिसके तहत वो भाड़े में जो नॉर्मल भाड़ों से शायद ऊपर चार्ज करेगा, शायद कुछ बढ़कर चार्ज करेगा, लेकिन वो गाड़ी की वैल्यू 4 साल में कम भी होती जाती है, तो उसका ये कैलकुलेशन है कि 4 साल में जो कम होगी जो गाड़ी की वैल्यू, वो उसे कैसे कवर करता है और कैसे वो थोड़ा भाड़ा कुछ बढ़ा करके उसे वो चीज, वो एसेट उसे दे देता है। तो ये देखते हैं कि ये एक जायज टाइप की शक्ल है, और इसके अंदर वो भाड़ा दे रहा है और आखिर में वो उसे दे रहा है। इसके अंदर दो अलग अग्रीमेंट बनाएंगे। उलमा ने बताया कि इसे एक अग्रीमेंट में मत डालो, इसे दो अग्रीमेंट में डालो। एक अग्रीमेंट भाड़े का अग्रीमेंट है, उसमें तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, भाड़े पे तो कोई भी किसी भी भाव में भाड़े पे दे सकता है। अंतरादिम मिनकुम, रजामंदी से, अगर दोनों बेचने और खरीदने वाले राजी है तो वो भाड़े में कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, उसके अंदर रजामंदी होनी चाहिए कि जैसे कोई कहे कि मैं ये प्रोडक्ट है ये मैं 10,000 भाड़े में देना चाहता हूँ, ये फलां गाड़ी है ये गाड़ी मैं 10,000 मंथली भाड़े में दे रहा हूँ, कोई कह रहा नहीं मैं 8,000 में दे रहा हूँ, तो ऐसे तो चलता रहता है। जो भी भाड़े का अग्रीमेंट हुआ वो एक चीज है। दूसरी चीज ये है कि मैं ये गाड़ी तुम्हें हदिये में दूंगा, गिफ्ट में दूंगा, एक शर्त पर, ये दूसरा अग्रीमेंट है, एक शर्त पर कि ये शर्त मेरी ये है कि तुम अगर मेरा भाड़ा क्लियर किए हो 3 साल का बराबर तो तुम्हें मिलेगा, 3 साल का भाड़ा बराबर तुमने अदा किया है तो तुम्हें फ्री में मिल जाएगी ये गाड़ी। तो ये शर्त जो है, हम देखते हैं कि उलमा में इख्तलाफ है कि क्या हदिया शर्त के साथ देना कि मैं ये हदिया आपको इस शर्त पे दूंगा कि आपको कल सुबह आना होगा तो दूंगा, या ये हदिया मैं आपको इस शर्त पे दूंगा कि 18 साल के हो जाओगे तो तुम्हारा होगा, या ये हदिया इस शर्त पे दूंगा कि तुमने 3 साल तक मेरा भाड़ा बराबर दिया है तो तुम्हें हदिया मिल जाएगा। तो ये शर्त के तहत ये हदिया देना ये कैसा है, तो हम देखते हैं उलमा में इख्तलाफ है, लेकिन शेख इब्न तैमिया और कई उलमा ने इसकी जवाब की दलील दी है। वो कहते हैं मना करने की कोई दलील मौजूद नहीं है। इसके अंदर दूसरी शक्ल ये भी होती है जहां पे वो प्रोडक्ट का ओनर वो कहता है कि मैं इस शर्त पे तुम्हें दूंगा कि 3 साल बाद जब तुम भाड़ा दे चुके हो 3 साल का, 3 साल बाद हम लोग ये गाड़ी का मार्केट प्राइस निकालेंगे, जो भी उसका मार्केट प्राइस होगा वो मार्केट प्राइस पे मैं तुम्हें बेच दूंगा। जैसे गाड़ी को हम लोग मार्केट में देखेंगे, ये गाड़ी अभी 3 साल चल चुकी है रास्ते पर, अब इसका मार्केट में भाव कितना हो गया, इसका जो भाव होगा वो भाव पे मैं तब बेच दूंगा। तो ये कहना, ये वादा है, ये अभी तक अग्रीमेंट नहीं है। अगर अग्रीमेंट हो जाए जहां वो अगर कहे कि 3 साल तक तुम भाड़ा दो, 3 साल के बाद में 5,000 रुपए देना, 10,000 रुपए देना और गाड़ी ले जाओ, अगर वो भाव तय कर दे तो कुछ शक की बातें आ जाती है। क्यों? क्योंकि जो भाव उसने तय किया कि 3 साल बाद 10,000 तुम मुझे दोगे तो ये गाड़ी तुम्हारी होगी, अब इसके अंदर ये होगा कि वो गाड़ी की वैल्यू 3 साल बाद क्या होगी। हो सकता है 3 साल में कुछ एक्सीडेंट वगैरह होने की वजह से उसकी गाड़ी की वैल्यू 5,000 हो गई, या हो सकता है गाड़ी की वैल्यू 25,000 है। तो वो क्लैरिटी नहीं है। जो इस्लामिक जो खरीदो फरोख के रूल्स में जो छठा कायदा है वो क्या है कि जो भी बेचते हैं या खरीदते हैं उसके अंदर वाजे होना चाहिए। अगर किसी को ये बातें 6 कायदे याद ना हो या भूल गए हो तो वो हमारे इस प्रोग्राम को आप इंटरनेट वगैरह पर देखकर रिविजन कर सकते। तो छठा कायदा यह है कि वाजे होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए क्या बेच रहे हैं। अब मान लीजिए आदमी कह रहा है मैं 10,000 में बेचता हूं, तो 10,000 में वो जो बेच रहा है उसको खुद पता नहीं है कि ये इसकी वैल्यू 5,000 होगी कि 25,000 होगी, क्लियर नहीं है। और खरीदने वाला अगर खरीदता है वो 10,000 में 3 साल बाद, तो उसके पास भी वाजे नहीं है। दूसरी बात उलमा बताते हैं कि उसके पास पोजेशन नहीं है, मतलब
बोले गाड़ी तो है मेरे पास लेकिन आज की गाड़ी है ना, 3 साल बाद की गाड़ी आपके पास नहीं है, 3 साल बाद की गाड़ी क्या पोजेशन की है, वो गाड़ी का पोजेशन आज तुम्हारे पास नहीं है तो आज वो गाड़ी कैसे बेच सकते हो जो चीज का पोजेशन होना जरूरी है। यानी पांचवी शर्त यह है कि वला रिबहु मालम तजमन, कि नफा हलाल नहीं होता जब तक कि जमानत में ना ले लो। तो जमानत में ना ले लो तब तक नफा हलाल नहीं है, तो पोजेशन ना होने की वजह से ये बात भी शक में आती है। तो ये अगर भाव तय कर दे कि मैं 3 साल बाद इतने भाव में दूंगा तो बात गलत हो जाएगी, लेकिन अगर वो कहता है 3 साल बाद मैं फ्री में दूंगा तो वो उसकी चीज है, वो देना चाहे तो कोई उसे रोक नहीं सकता 3 साल बाद। या अगर वो ये कहता है कि 3 साल बाद हम लोग मार्केट में भाव निकालेंगे, जो भी भाव होगा 3 साल बाद मैं 3 साल बाद मार्केट के भाव में बेच दूंगा, तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हम ये देखते हैं कि ये दो शक्लें हायर परचेज की जायज है और बाकी कुछ शक्लें हैं जो नाजायज है। अब इसके अंदर हमने जो मुराबहा देखा पहले, मुराबहा में क्या हो रहा है कि आदमी किश्तों में पेमेंट करता है कोई चीज को खरीदने के लिए, ये भी एक जायज शक्ल है। कि मान लीजिए जैसे मिसाल के तौर पे गाड़ी का भाव 1 लाख है कैश में, और अगर क्रेडिट पे लेंगे तो कहते हैं 10-10 हजार की 12 किश्तें दीजिए, 1,20,000 देना होगा। अगर कोई कहता है ये चीज कैश में इतना क्रेडिट में इतना, तो हमने देखा कि उलमा में हालांकि इख्तलाफ है लेकिन अगर बेचते टाइम पे दो में से एक ही भाव तय है तो उसकी इजाजत देने वाले कई सारे उलमा हैं जिन्होंने इजाजत दी है, और वो कहते हैं कि इसकी मना की दलील नहीं है, और भी बहुत दलाल है जो हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। तो हम देखते हैं कि किश्तों वाली जो खरीदी है और हायर परचेज वाली खरीदी है, जो भाड़े पे लेकर खरीदा, ये दोनों में फर्क है। एक फर्क ये है कि किश्तों वाली जो खरीदी किसी ने किया तो उसमें वो गाड़ी उसकी पहले दिन से उसकी है, वो गाड़ी उसकी ही मिल्कियत है, लेकिन यहां पर भाड़े पर जब कोई चीज उसे मिल रही है तो जाहिर सी बात है कि जो भाड़े पर जो चीज होती है वो हमारी नहीं होती है, वो जिसने भाड़े पे दिया उसकी होती है। तो यहां पे वो मिल्कियत ओनरशिप उसकी नहीं है, रेंट पर जो वो लिया हुआ है तो ओनरशिप उसकी नहीं है। वो कब ओनरशिप उसकी होगी, 3 साल बाद सामने वाला जब देगा तब ओनरशिप उसकी होगी। तो हम देखते हैं कि मिल्कियत जो है इसके अंदर इसकी पहले दिन से है, इसकी ओनरशिप नहीं है। दूसरी बात हम फर्क ये देख रहे हैं कि जब जो किश्तों से खरीद रहा है, जो इंस्टॉलमेंट्स में खरीद रहा है, तो इंस्टॉलमेंट्स में जब वो खरीदता है तो वो चीज का मालिक बन चुका है। अब वो गाड़ी का मेंटेनेंस है, जो भी खर्चा उसके ऊपर आता है वो सब जिम्मेदारी उस पर ही रहती है। मिसाल के तौर पर कहीं पर कंपलसरी है कि गाड़ी पे इंश्योरेंस करना पड़ेगा, इंश्योरेंस के बारे में ये बात है कि जहां पर मजबूर कर दिया जाए, कंपलसरी कर दिया जाए, तो जितनी मजबूरी है उतनी चीज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अल्लाह ताला ने इस उम्मत के लिए 3 चीजें माफ की है, खता मिस्टेक वन निसियान जो इंसान भूल गया, वो मस्तुकरी हुआ ले जो उस पर जबर फोर्स कर दिया जाए, फोर्स कर दिया जाए अल्लाह ने माफ किया है। अब जो गवर्नमेंट ने फोर्स किया इंश्योरेंस तो निकालना ही पड़ेगा, तो वो चीज अल्लाह ने माफ किया है, लेकिन वो इंश्योरेंस कौन निकालेगा, जब वो खुद मालिक है तो खुद ही को करना पड़ेगा जो मजबूरी है, लेकिन वो उसका गुनाह अल्लाह ने माफ किया है। लेकिन जब भाड़े पे वो लिया हुआ होता है तो भाड़े पे ली हुई चीज का इंश्योरेंस का जिम्मेदारी वो ओनर का है, उसका मेंटेनेंस की जिम्मेदारी भी मालिक की है, तो ये मेंटेनेंस वगैरह ये लायबिलिटी उसकी, क्योंकि चीज उसकी है, ये चीज मिल्कियत इसकी नहीं है। अब इसमें ये जो हम देखते हैं ये सिस्टम के अंदर कुछ बेनिफिट्स है। बेनिफिट्स क्या है इसके अंदर, ये जो हायर परचेज का सिस्टम है इसमें बेनिफिट्स ये है कि कई बार ऐसी कई चीजें होती है जिसकी वैल्यू कम होती जाती है जैसे वक्त जाता है और जैसा इस्तेमाल होते जाता है, वैसी चीजों को खरीदने के लिए रेंटल परचेज का सिस्टम एक अच्छा सिस्टम होता है। नंबर दो कि देखिए दोनों को बेनिफिट्स है। कभी कभार ये होता है कि बेचने वाले को ये फिक्र होती है कि ये जो खरीद रहा है किश्तों में खरीद रहा है अगर, और अगर इसने मेरी किश्त अदा नहीं की, इंस्टॉलमेंट अदा नहीं किया, तो मैं क्या करूंगा, कैसे जाके पकड़ूंगा। यहां पे जब भाड़े पे उसने दिया हुआ है वो चीज तो उसी की है, उसी की है, उसके नाम पर है, वो डॉक्यूमेंट उसी के नाम पर है, वो सामने वाले के नाम पर नहीं है, तो इसके अंदर उसे वो फिक्र नहीं है। तो मान लीजिए सामने वाला बायर है, उसकी क्रेडिट रेटिंग इतनी अच्छी नहीं है, इतना बहुत ज्यादा वो क्रेडिट रेटिंग उसकी नहीं है, तो भी कोई उसको प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि वो उसी के नाम पर है, वो गाड़ी किसी और के नाम पर उसने ट्रांसफर की ही नहीं है। और ये है बायर के लिए एडवांटेज, ये है कि वो सालों साल तक भाड़ा दे उसकी जगह पर, यहां पे उसको ओन करने का चांस मिल रहा है। अब उसी तरह यहां पर हम देखते हैं कि किश्तों की खरीदी में उसको कई बार कुछ उसको सिक्योरिटी के तौर पर कुछ देना पड़ता है, यहां पर सिक्योरिटी के मसले से वो बायर बच रहा है। तो दोनों के पर्टिकुलर बेनिफिट्स है। उसी तरह टैक्स बेनिफिट्स होते हैं कि जो भाड़ा दे रहा है, रेंट जो रेंट दे रहा है, वो फुल के फुल एक्सपेंस के तौर पर उसके इनकम टैक्स में जा सकता है। तो टोटल के टोटल जितना वो एक्सपेंस की वजह से उसकी पूरा पूरा इनकम टैक्स में बेनिफिट मिल रहा है वो जो भाड़ा बता रहा है। अब हम ये देख रहे हैं कि ये सब दोनों प्लस माइनस है, लेकिन ये पूरे सिस्टम के अंदर कुछ एहतियात वाली बातें हैं। पहली एहतियात की बात यह है कि दो सेपरेट कॉन्ट्रैक्ट होंगे। नंबर दो,
कॉन्ट्रैक्ट के अंदर कोई भाव नहीं होगा कि ये चीज कैश भाव इतना, क्रेडिट भाव इतना, भाड़े पे भाव इतना, भाड़े पे वो सब चीज है ही नहीं। यहाँ पे उसने भाड़े पर दिया और आखिर में वो या तो बेच रहा है उसको मार्केट भाव लेकर, वो चीज का वादा कर रहा है, या तो ये बात है कि वो उस चीज को लेकर जैसे भाड़े पर जो वो दे रहा है तो उसके अंदर क्या कर रहा है, यहाँ पर वो फ्री में दे रहा है, इसमें बेचने वाला भाव वगैरह का सिस्टम नहीं होना चाहिए। इसमें कोई फाइनेंस कंपनी अगर आ गई कि जैसे मिसाल के तौर पे एक शख्स है गाड़ी बेचने वाला और दूसरा है जो गाड़ी को भाड़े पे लेना चाहता है, अब यहाँ पर कई बार क्या होता है कि फाइनेंस कंपनी आकर कुछ मसले को खराब कर देती है। क्या मसले को खराब करती है कि गाड़ी है, गाड़ी ये शख्स भाड़े पे देगा 3 साल तक 4 साल तक जो भी अग्रीमेंट हुआ उसके आखिर में वो उसे दे देगा गाड़ी। अब ये जो ट्रांसफर करेगा यहाँ पे बैंक बीच में आके कहती है ऐसा करो तुम्हें गाड़ी के पैसे चाहिए, तुम गाड़ी के अपने पैसे ले लो, वो गाड़ी मुझे दो, मैं इसे देता हूं। अब इसमें मसला क्या होगा कि बैंक के पास तो पोजेशन है नहीं, बैंक भाड़े पे कैसा देगा अगर पोजेशन नहीं होगा। लेकिन अगर सही तरह से कोई अगर इस्लामिक बैंक है वो सही तरह से पोजेशन लेती है गाड़ी का और गाड़ी का पोजेशन लेकर गाड़ी को भाड़े पर देती है और भाड़े पे देकर लास्ट में ट्रांसफर कर देती है, तो ये ऐसी चीज अगर सही तरीके से करेगी पोजेशन लेकर तो सही होगा। जैसे कि हमने मुराबहा में भी देखा कि जो किश्तों की तिजारत है उसके अंदर जो अगर कोई आ रहा है थर्ड पार्टी तो उसे पोजेशन लेना पड़ेगा, अगर पोजेशन नहीं लिया तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, ला यहिल्लु, हलाल नहीं है। क्या हलाल नहीं है, ला तबीमा लैसा इंदक, जो तुम्हारे पास नहीं है वो मत बेचना, वला रिबु मालम तजमन, जब तक जमानत नहीं लो तब तक वो नफा हलाल नहीं होता। तो हम देखते हैं कि जमानत लेना यहां पर भी लाजिम थी, यहां पर भी लाजिम है। लेट फीस के चार्जेस नहीं होनी चाहिए, लेट फीस के चार्ज नहीं होना चाहिए कि अगर भाड़ा तुमने टाइम पे नहीं दिए तो तुम्हें लेट फीस देनी पड़ेगी, अगर 5 तारीख तक 10,000 तुम्हारा भाड़ा नहीं आया तो 10,500 देना पड़ेगा। लेट फीस के ताल्लुक से हम देख चुके हैं पहले की प्रोग्राम में कि लेट फीस का सिस्टम जो इतना कॉमनली चलता है लेकिन एक्चुअली ये एक सूदी सिस्टम है, क्योंकि पैसे वक्त पर ना देने की वजह से जो पैसे बढ़ रहे हैं वो इजाफा जो होता है वो इजाफे के नाम ही तो सूद है, भले ही लेट फीस का नाम है लेकिन वो इन रियलिटी इंटरेस्ट है, जिसके ताल्लुक से फतवे भी मौजूद है। इसमें एक अहम बात है कि ये नकली तिजारत नहीं होनी चाहिए, ये सचमुच भाड़े पे दिया हुआ हो और सचमुच असल बात हो, कोई इसके अंदर ऐसा ना करे कि देखो पेपर पे अग्रीमेंट बना दिए, पेपर पे भाड़ा शुरू कर दिए, अब वो सूदी सिस्टम के लिए एक और नाम लेकर आए भाड़ा रेंट, ऐसा नहीं होना चाहिए। जेन्युइन ट्रांजैक्शन होना चाहिए, उसके अंदर कोई धोखे वाला मामला ना हो, और इसके अंदर इसकी एक निशानी ये होगी कि पेमेंट तब शुरू होगा, भाड़ा तब शुरू होगा जब चीज मिलेगी, अगर कोई चीज मिली नहीं खाली डॉक्यूमेंट बने हैं तो भाड़े शुरू हो जाए ये बात कैसे मुनासिब हो सकती है कि 6 महीने तक भाड़े चल रहे हैं। जब वो चीज उस लायक बनती है, सामने वाले को मिलती है, पोजेशन मिला, वहां से भाड़ा शुरू होगा, क्योंकि वो चीज का भाड़ा तब देगा जब उसे मिल रही है वो चीज, ये उसकी जेन्युइनिटी बताने की एक निशानी है। इसके अंदर हम देखते हैं कि एक ऐसी चीज भी डाली जा सकती है, जैसे मिसाल के तौर पर अगर ओनर को कभी पैसों की जरूरत पड़ गई दरमियान में, अगर उसको जरूरत पड़ गई पैसों की दरमियान में तो क्या करें। तो हम देखते हैं जैसे मिसाल के तौर पर किसी शख्स ने किसी को अपना शोरूम भाड़े पे दिया, रेंट पर दिया कि 5 साल के लिए मैं तुम्हें रेंट पर दे रहा हूं। अब वो शोरूम जिसने रेंट पर लिया, इसमें सिंपल भाड़े की बात कर रहा हूं, यहां रेंट टू परचेज की बात नहीं है, यहां पे सिंपल भाड़े की बात हो रही है। वो भाड़े पर जो शोरूम ले रहा है वो शोरूम को बनाता है, अच्छा डेकोरेशन करता है, अच्छा शोरूम बनाता है और बनाने के बाद तिजारत अपनी शुरू करता है। अब मान लीजिए अगर वो सामने वाला ओनर है वो कहे कि देखो साल हो गया लेकिन मुझे दे दो मेरा शोरूम वापस, तो वो कहेगा मैंने 5 साल के हिसाब से इसमें खर्चा किया है, तुम अभी 1 साल में वापस ले रहे हो, मेरा तो नुकसान हो रहा है। तो वो क्लॉज रख सकता है कि अगर तुमने वक्त से पहले चीज वापस लिए तो तुम्हें इतना इतना मुझे देना पड़ेगा ताकि मेरे नुकसान की भरपाई हो जाए। उसी तरह ये शख्स जो भाड़ा दे रहा है, अब जाहिर सी बात है कि मार्केट में जो भाड़ा चलता है उससे शायद ये थोड़ा ज्यादा भाड़ा दे रहा होगा ताकि वो मिल्कियत उसकी हो जाए, कुछ ना कुछ ज्यादा होगा, शायद ना भी हो, ये डीलिंग की बात है, रजामंदी की बात है, इसमें हम लोग नहीं कह सकते हैं। लेकिन अगर कुछ बात है जो ज्यादा होगी तो अग्रीमेंट बनाते टाइम पे वो ऐसी चीज रख सकते हैं कि जो मालिक है अगर उसने वक्त से पहले वो चीज वापस ली और वक्त से पहले वो अगर चाहता है कि मैं डाउन पेमेंट में किसी और को बेच दूं तो उसे ये क्लॉज रखा जा सकता है कि तुमने अगर वक्त से पहले ले लिए तो मेरा जो भाड़ा तुमने लिए हुए है वो भाड़ा में से तुम्हें इतना परसेंटेज लौटाना पड़ेगा क्योंकि मेरा नुकसान होगा, पर्टिकुलर ऐसा क्लॉज रखा जा सकता है, ये भी चेक करके इस चीज के तहत रखा जा सकता है। तो हम देख रहे हैं ताकि दोनों के इंटरेस्ट की सेफ गार्डिंग हो, दोनों के इंटरेस्ट संभाले जाए। आखिर में बात यह है कि ये जो तिजारत है रेंट टू ओन वाली, ये एक हलाल ऑप्शन है और हलाल ऑप्शन करके ये जायज तरीके से एक इंसान अपनी प्रॉपर्टी बना सकता है। उसी तरह एक इंसान अपनी प्रॉपर्टी को भाड़े पे देकर वो सामने वाले के लिए एक रास्ता निकाल सकता है ओन करने के ताल्लुक से। इसमें हम देखते हैं कि ये वो जनरल कायदे के तहत है
کہ جنرلی ساری چیزیں جو حلال ہے اللہ تعالیٰ نے جو حلال کیا ہے وہ چیز تمام چیزیں تجارت کے نا ساری چیزیں حلال ہے. اگر کوئی کہتا ہے فلاں چیز جائز نہیں ہے تو اس کی ہمیں دلیل قرآن و حدیث میں سے دیکھنا ہوگا. اور جنرل رول کی تحت اسکالرس کی باڈیز نے اس مسئلے کو ڈسکس کرنے کے بعد اور بلکہ جو ہم دیکھتے ہیں کہ مجمع الفقہ الاسلامیہ میں کئی بار یہ کوشچن پوسٹپون کیا گیا, کئی سال تک یہ کوشچن پوسٹپون کیا گیا, آخر میں انہوں نے فتویٰ پاس کیا. جب اس مسئلے کے اندر وضاحت اور کلیئرٹی انہیں مل گئی تو انہوں نے اس چیز کے تعلق سے فتویٰ پاس کیا اور بتایا کہ یہ چیز کچھ شرائط کے ساتھ کچھ کنڈیشن کے ساتھ جائز ہے. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ کنڈیشن لگانا ہی نہیں چاہیے, لیکن صحیح بات کیا ہے کہ کنڈیشن لگانے کی اجازت جنرلی ہے. اسلام نے تجارت میں کنڈیشن لگانے کی اجازت دی ہے. کچھ علماء یہ کہتے ہیں کہ جو کنڈیشن قرآن حدیث میں وہی شرط لگا سکتے ہیں, ایسا کچھ نہیں ہے. یہ تجارت کا معاملہ ہے, ہر چیز حلال ہے. جو حرام کنڈیشن ہے وہ نہیں لگا سکتے. کوئی ایسی شرط جو قرآن و حدیث کے خلاف جائے وہ شرط نہیں لگا سکتے. کوئی ایسی شرط جس کے اندر کوئی حلال کو حرام کیا جائے, حرام کو حلال کیا جائے, جیسے بخاری کی حدیث ہے, وہ شرطیں جائز نہیں ہیں. باقی ادروائز ساری چیزیں جائز ہیں. یہ ہائر پرچیز کا سسٹم ہے جو ایک اچھا حلال آلٹرنیٹو ہے وہ لوگوں کے لیے جو جائز کے دائرے میں رہنا چاہتے ہیں, تو ان کے لیے ایک اچھی چیز ہے جو استعمال کی جا سکتی بحسب ضرورت. بتانے میں مقصد یہ تھا تاکہ ہم سب اپنی تجارتوں میں جہاں ضرورت پڑے وہ ہم استعمال کریں, ہو سکتا ہے ہم کسی اور کو بتائیں. اور جو آج کا زمانہ جس کے اندر بہت سارے لوگوں میں کمزوری ہے, بہت سارے لوگ ہیں جو ایمان کے اندر اپنے کنوکشن میں اتنے زیادہ مضبوط نہیں ہیں, تو دیکھا جاتا ہے کہ وہ لوگ کئی بار اپنی کمزوری کی وجہ سے جائز کی جگہ ناجائز میں چلے جاتے ہیں, تو انہیں بتانے کا ایک ذریعہ ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورہ بقرہ میں فرمایا, سورہ 2 آیت نمبر 208, یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافۃ, اے ایمان والوں اسلام میں پوری پوری طرح سے داخل ہو جاؤ. ولا تتبعوا خطوات الشیطان, شیطان کے نقش قدم پر مت چلو. انہ لکم عدو مبین, یقیناً وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے. ناظرین, الحمدللہ یہ ایک بات تھی اس سلسلے کے اندر, یہ ایک اور اہم موضوع تھا. آپ دیکھتے رہیں ہمارا پروگرام تجارت کے اسلامی اصول. اسی پروگرام کے تحت ہم انشاءاللہ اور مزید کئی اور اہم ٹاپکس کور کرنے والے ہیں. ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں کہ آپ خود بھی اس چیز سے نفع اور بینیفٹ حاصل کریں اور انشاءاللہ دوسروں کو بتانے کی بھی کوشش کریں. جزاک اللہ خیر. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.